हेलो दोस्तों, कूल टिच पे आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज आपके लिए दोस्तों, सारे दोस्तों के लिए मैंने क्या लेके आया हूँ। हाँ दोस्तों, मैंने एक अनबॉक्सिंग लेके आ चुका हूँ दोस्तों, एक माइक्रोफोन का। हाँ, आप एक यूट्यूबर हो और आप एक यूट्यूबर होना चाहते हो या बनना चाहते हो तो दोस्तों, हाँ, एक कंपनी ने एक धासु स्टाइल का लो प्राइस का एक प्रोडक्ट मुझको भेज दिया है। हाँ दोस्तों, तो कौन सा कंपनी है, क्या प्रोडक्ट, चलिए दोस्तों लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों आप देख सकते हो, मानो का एक कंपनी है जो लेवलियर माइक्रोफोन प्रोवाइड करता है। जो लेवलियर माइक्रोफोन जो प्रोवाइड करता है दोस्तों, ये है माइक्रोफोन का बॉक्स, आप देख सकते हो दोस्तों। तो ये है बॉक्स, इसमें क्या कंटेंट है चलो फटाफट देख लेते हैं, और ये अच्छा है या नहीं है, प्राइस के हिसाब से सारे डिटेल्स इसी वीडियो पे आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो स्टे ट्यून्ड दोस्तों, आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो चैनल को और पास का बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दो। तो सारे ओवरव्यू में देख लेता हूँ, अब डिस्प्ले पे आ ही रहा है। तो ये है ओवरव्यू, और इसका जो प्राइस मेंशन किया है वो है 699। तो प्राइस के हिसाब से कैसा होगा कंटेंट, ये स्मार्टफोन पे सपोर्ट करेगा, कैमरा पे सपोर्ट करेगा, सारे पे जो कंटेंट है वो सारे है। तो चलो चेक कर लेते हैं। तो अभी तो सील बॉक्स नहीं है, कंपनी ने सेंड किया है तो सील बॉक्स नहीं है। चलो देख लेते हैं। वाह, इस पर अंदर पे क्या मिलता है। अरे एक तो मानो का पैकेट मिलता है। अच्छा ठीक है, वो कोई बात नहीं। चलो, ये है कैसे यूज़ करना है, कैसा इसका टर्म एंड कंडीशन, सारे डिटेल्स दिया है, एक कार्ड दिया है, आप देख सकते हो। और इस पर क्या है, हैप्पी कार्ड। अच्छा, इस पर जो वेबसाइट का लिंक बारकोड दिया है, फेसबुक का बारकोड दिया है, और कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, ईमेल सपोर्ट है, और वेबसाइट का नेम। मतलब कोई भी सपोर्ट चाहिए कुछ यूजेस के लिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो सारे डिटेल्स कंटेंट सारे मैं इधर रख देता हूँ। और यार क्या है नहीं है, सारे डिटेल्स मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अंदर और कुछ है क्या, नहीं अंदर और कुछ नहीं। तो माइक के पास चले जाता है, ये है माइक, देखिए दोस्तों ये है माइक। तो जो भी है दोस्तों, मुझको क्या लगा प्राइस के हिसाब से। चलो पहले मैं बता देता हूँ, सारे कंटेंट तो हमने देख लिया है। सारे डिटेल्स बताने से पहले एक बात आपको बता देता हूँ, इसका प्राइस क्या है वो आप लोग सुनने के लिए, मतलब वो जानने के लिए ज़्यादा एक्सरसाइज हो। तो दोस्तों जो प्राइस है दोस्तों, वो प्राइस होने वाला है इसका 299, मतलब 299 से 399 के बीच पे ही रहता है। ऐसा नहीं कभी 399 के ऊपर चला गया, ऐसा कभी नहीं हुआ मेरे जब तक मैंने देखा। और 299 के नीचे कभी नहीं आया प्राइस, मतलब नीचे गिरा भी कभी नहीं और ऊपर चला भी नहीं। तो इसका प्राइस होगा 299 या 399 के बीच में, मतलब आपको हमें से मिलेगा 299 रुपीज़ में, मतलब 300 रुपये में माइक अच्छा है, रियली अच्छा है। अच्छा देखो दोस्तों, इस पर क्या मिलता है क्या नहीं मिलता है, ये तो सारे कंटेंट को मैंने निकाल दिया। चलो इसको ओपन कर लेते हैं। इसको ओपन कर लिया। अरे बहुत लंबा देता है तार यार, आप सोच सकते हो कितना लंबा है। हाँ हो जाएगा, आपको बस मिल जाएगा। तो आप सोच रहे हो दोस्तों, ये तो एक 3.5 mm जैक का 3.5 mm जैक दिया है, राइट। तो फिर ये जैक किस काम के लिए दिया है। तो हाँ दोस्तों, सोचने की कोई बात नहीं, आप ध्यान से देखोगे तो दोनों पे फर्क आपको नज़र आएगा। एक तो 3 लेयर है और एक 2 लेयर है। 2 लेयर है मतलब ये जो है आपका DSLR है या कोई ट्राईपॉड है, कोई भी जो भी है कैमरा वगैरह वगैरह, तो उस पर अदर्स डिवाइस पे वो एक कनेक्ट होगा। और आपके पास मोबाइल है जो 3.5 mm जैक को सपोर्ट करता है, तो दोस्तों आपको यही लगाना पड़ेगा, समझ रहे हो ना, यही लगाना पड़ेगा। तो डायरेक्ट आप ये लगा दोगे तो 3.5 mm मोबाइल पे सपोर्ट हो जाएगा, लेकिन कैमरा पे यूज़ करोगे तो ये लगाओगे ना 3.5 mm जैक वाला, तो सपोर्ट नहीं करेगा।
तो इसको यूज़ करना पड़ेगा। इसको कैसे यूज़ करोगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसे इसको लगाना है, अंदर हो गया, फिर इसको कैमरे पे डालना है, DSLR SLR जो भी है आपके पास, ठीक है। तो इसको ऐसे यूज़ करना है दोस्तों। तो सारे कंटेंट मैंने दिखा दिया, और ये क्या है, इसको कहाँ से लगाना है, कैसे लगाना है, सारे देखिए दो दोस्तों। ये जो है ना, आपको इधर लगाना है। तो चलो इसको थोड़ा सा ओपन करके दिखते हैं ये क्या है। तो सील है शायद, कुछ लगा के दिया है, शायद लगेगा। हाँ दोस्तों, लग गया, ठीक है दोस्तों। तो ये मेटल का बना हुआ है, ये जो है ना क्लिप, जो क्लिप है दोस्तों, ये मेटल का बना हुआ है। तो आपको इधर से कोई भी सपोज इधर पे आपको वीडियो बनाना है, तो आप इधर पे इसको चिपकाओ और ऐसे वीडियो बनाओ। ओके, तो चलो दोस्तों इसका माइक चेक कर लेते हैं। हेलो, हाँ माइक टेस्ट 1 2 3 4। ये जो मैं अभी बात कर रहा हूँ वो मेरा मुख से सिर्फ 1 सेंटीमीटर दूर है, ठीक है, एकदम सामने पे है। और अभी मैं थोड़ा सा, जैसे यूट्यूबर ने बात करता है ना, वो कॉलर पे लगा के मुख सीधा करके कैमरा की तरफ देख के बात करता है ना, वो तरह से थोड़ा बात करके दिखा दूँ आपको, चेक कर लीजिए। हाँ दोस्तों, अभी मेरे कॉलर पे है और मैं सीधा कैमरे की तरफ मुड़ा हूँ और मैं बात कर रहा हूँ। शायद आपको आइडिया हो गया कि किस तरीका माइक है और कैसा है। 300 रुपये में इसको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो हाँ दोस्तों, इसी वीडियो बस इतना ही दोस्तों। तो आपको पता चल गया, तो दोस्तों आपको पता चल गया है कैसा है 300 रुपये में, इससे ज़्यादा प्रोडक्ट आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन जो मेरे मानना है, जो मेरा है, मैं तो देखो अभी कुछ नहीं बताऊंगा, कोई भी कमेंट भी नहीं करूंगा। कंपनी ने भेजा है, अरे उसका डिमांड रखना है, तो ऐसा नहीं। मुझको अच्छा लगा वो भी मैं कुछ नहीं बताऊंगा, मुझको बुरा लगा वो भी मैं कुछ नहीं बताऊंगा। हाँ, मुझको क्या करना है, यस दोस्तों, रियली दोस्तों मैं ट्रस्टेड हूँ और मुझको पता है आप लोगों को मुझको कितने विश्वास करते हो। तो मुझको एक काम करना पड़ेगा, इसको यूज़ करना पड़ेगा। आज से इसको यूज़ करना स्टार्ट कर दिया मैंने। तो आज से यूज़ करूँगा इस प्रोडक्ट को, 1 महीना 2 महीना यूज़ करूँगा, ठीक है, 1 से 2 महीना यूज़ करूँगा। फिर एक डिटेल रिव्यू आने वाला है, तब मैं बताऊँगा ये जो 300 रुपये में अच्छा है कि नहीं है। ओके दोस्तों, तो बस वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर देना, बुरा लगे तो डिसलाइक कर देना दोस्तों। और जो भी है कमेंट वो नीचे पे पूछ लेना दोस्तों। सारे फ्लिपकार्ट पे भी मिलता है, अमेजोन से भी मिलता है, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा खरीदना है तो अमेजोन से ही खरीदो, ठीक है, फ्लिपकार्ट से मत खरीदो। कोई भी लेना है, मतलब माइक फाइक वगैरह वगैरह ना, तो एक कंपनी का माइक लेना है तो अमेजोन पे जाके लो, थोड़ा सा कम प्राइस में मिलेगा। फ्लिपकार्ट से भी सस्ता मिलेगा अमेजोन पे माइक, ये जो है ना ये माइक, ये अमेजोन से सस्ता मिलेगा फ्लिपकार्ट से। तो हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, बुरा लगे तो डिसलाइक कर देना। जो भी क्वेश्चन है कमेंट पे पूछ लेना, और आप नहीं मानते तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, भारत माता की जय।